भाग तो उठ गया तो। स्वागत है जी आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? हम भाई सर्व है ना, तो भाई आज जो है भाई कुछ यूनिक टोचन करने के लिए जा रहे हैं। और अपना भाई बुलडोजर और दूसरी साइड जो भाई रोड रोलर, जो भाई रोड पर फिराने के लिए, धरती को बिठाने के लिए, मिट्टी हो जो ऊपर हो मिट्टी उसको बिठाने के लिए काम आता है। वो अपने खेत में आ रखा है, उसमें 8-9 टन वेट हुआ है। ये मान लो 80-90 क्विंटल वजन होगा। अपने बुलडोजर में तो बहुत कम होता है, पर कोई नहीं, टोचन करके देखते हैं। ऐसे ही उसमें टायर लोहे के हैं, तो जो भी रहो आपसी वीडियो में देखने को मिल जाएगा। मने रहो वीडियो में, पहली बार हम करके देख रहे हैं, लोगों ने तो बहुत कर रखा, हम भी करके देख लें भाई क्या सीन है, कितनी पावर है उसमें। तो लेकर चलते हैं बुलडोजर को और मने रहो वीडियो में। इसको बोलते हैं मनो, ये धूप सेक रही है, मनो मनो है ना। उठ रहो, सोच रही मन ले मना बुला रहा गाड़ी में। गाड़ी भी अंदर तक अंधेरी, बाहर तक अंधेरी, वॉशिंग करवानी पड़ेगी इसकी भी। बाहर निकाल दूं, उसके बाद न्यू लैंड बाहर निकालना पड़ेगा। बुलडोजर को लेके रोड रोलर के साथ टोचन करने के लिए टोचन पीछे ले लिया। देखते हैं आज क्या रहेगा, कौन ट्रैक्टर जीतेगा या रोड रोलर जीतेगा। अब देखते हैं। बताओ कह रहा है फिर ले आ। अरे ले चावा खाली वीडियो बना ली है, जोर मोना लगवा मिलेंगे जोर फिर फायदा क्या होगा? ये दिखने का डराने का है, इतना बड़ा हुआ ऐसे दिखा टायर बड़े इसके, कुछ नहीं अंदर इसमें। उसमें नहीं कर लो यार, ये रबड़ है। 85 क्विंटल का ले रहा वो 85 क्विंटल 90 क्विंटल का, यो सारा होगा 35-40 क्विंटल का। डबल वेट था उधर वाले में। ले आ तू। इसमें तो देख प्लास्टिक है। ओल्ड इज गोल्ड होगा, ओल्ड इज गोल्ड होगा। ये नहीं आजकल है बालक, ओल्ड इज गोल्ड। जोर में न लगवाऊंगा, तुम टोचन लगा ले। पिछला मुझे ना बैठा दिए, मुझे ना इन्हें बैठा दे उस पर। जोर तो लगवा लियो, हल्का जोर लगवा लियो, जोर पहला गियर लगा के गरारी आला है। झटका में तुम्हारी आवाज टूटता नहीं है। और दिया हुआ था उन्हें स्टार्ट, अब लेकर आने लग रहा। रोड रोलर भी आएगा, ट्रैक्टर आगे कर लो। रोड ज्यादा दूर है तो कच्चे में बोल रहा था करने की, क्योंकि तब डर रहा भाई कि कदे कुछ हो ना जाओ, मेरा नुकसान ना हो जाए। तब वो नुकसान होगा तो भी अपने देऊंगा, मैं देऊंगा भाई, गरीब आदमी का ना होगा कुछ भी, कोई दिक्कत नहीं। लो भाई टोचन डालते हैं। इसकी बड़ी रेस लेके दिखा दे। अब कवर का देखो तो करना तो इसकी बड़ा रेस इसकी। एक बार दे तो रेस। रेस की तो इसकी रेस बड़ा इसकी। रेस दे ताऊ, रेस तो बंदा नहीं ताऊ। भाई ताऊ डर है, ताऊ डर है, डर है ताऊ।
कोई फायदा नहीं है भाई, डर है नुकसान हो। ताऊ के बस की कोन्या, ताऊ की उम्र हो रही नट्टा ताऊ अच्छा है यो ताऊ भाई क्लच कौन छोड़ता, ताऊ क्लच छोड़ता है यू लेकर चल रहा, ताऊ डर जा, ताऊ नुकसान हो जाए, ताऊ नुकसान हम देंगे, तेरा कुछ नुकसान हो गया तो ताऊ फिर भी यकीन नहीं करे हमारे पास भाई, नुकसान हम देंगे तो जिसका नुकसान हो हमने दिया, कोई नहीं थोड़ा ऑफ रोडिंग कर आऊंगा, चलो रोड पर क्या कर ताऊ तो ना कान मंगली दे रहा हैं, मैंने क्या करा क्लच छोड़ दी नहीं था ना यार, ताऊ बेइज्जती करा जा तू ट्रैक्टर की इसकी अपने की बुलडोजर की, ना मतलब मेरे ना है रोलर में कुछ नुकसान होगा मैं देऊंगा ताऊ, टेंशन क्यों ले रहा तू, कुछ नुकसान होगा हम देंगे, मुँह को नहीं है कि तेरे तोड़ का भाग जंक लड़ा काट करना, तेरे मसाले में आग लगा कि नया देंगे लाकर, अभी मैं नहीं खा तेरी गरारी टूटेगी हाँ। तो नहीं ला के देंगे हम देंगे, मैं मालिक को जवाब का दूंगा। मालिक मारे जब मेरे तो ट्रैक्टर ये है तेरा, मैं देऊंगा तेरा ठीक करके, तो ये मालिक काम है इसके, जो इसमें नुकसान होगा वो बात सही है। हम वो को नहीं है तेरे तोड़ का भाग जंगे, इन छोड़ के जाओगे नु तो इन्हें हम पाछा ट्राई ले इसके हम लेने तो नहीं, फौरन हम क्यों ले तुम्हारे घर थाने पर जा रहे हैं। हम पागल थोड़ी हैं, हाँ। लेनी होंगी बेहतर ते क्यों कंदे पीछे तो ले लेंदे, ट्राई लेनी होंगी तो तू सारी चीज नहीं छेड़ा करते हम, तुम्हारे घर थाने इतना चलाना आवा यू कड़ी चाय से फिल्म लड़ा घर हम लिख जाएगा यू कड़ी हम पीछे चला कर देख ला है, अरे भाई रुका है नहीं संपर एक नहीं कुछ नहीं भैन कड़ी घर हम लिख जाए, मेरा भी लग गया और चढ़ा के करेक्टर में चढ़ा को नहीं पानी भर दिया अभी तो आगे तो उठागा पहला पानी था जब चढ़ जाता, क्योंकि फिर इतना जमा नहीं हो ट्रैक्टर का, पानी भर दिया ट्रैक्टर में वेट ज्यादा है और रेत में अंदर फंस दे ट्रैक्टर उड़ता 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 ना उड़ता चल जाओ। हाँ चल का रील बना लेंगे, थोड़ा मोटा चढ़ा के देख लेंगे, चल और ताऊ ने तो कुछ करे नहीं। भाई देखो कितना नीचे भाई, आगे पूरा गहरा है, देखो यहाँ तक आ गया था ट्रैक्टर भाई अपना। थोड़ा रह गया ना नून तो नकून है, आगे तो घड़ी दूर दूर जाके है बे, गड्ढा घड़ी दूर जाके है। हाँ सारे में रहता है उड़ा तक। हाँ अरे घनी देर है, गड्ढा तो घनी दूर जाके है भाई, घनी दूर जाके है उड़े, चढ़ा दे रील बनाएगी तेरी, टेंशन ना ले। ऊपर आओगी भी क्या, चल इनके ऊपर आओगी। अरे कोल्ड ड्रिंक, एक कोल्ड ड्रिंक रेड बुल का ऐड होगा, प्रमोशन कर दे रेड बुल वाले हो ना भाई को नहीं चढ़ती, अरे को नहीं गाड़ी आके स्लिप काट बताइए, जीरो में स्पीड से ट्रैक्टर खड़े हो गए ना, गाड़ी अटक जाए तरले में ना भाई, इन्हों कोई बात नहीं, बना रास्ता बन तो लग रहा है, 2-3 बार में आ जाएगी पर ये कोई बात नहीं भाई तेरी। रुक जा दौड़ पे डर दे, अरे मैं चोट खा लो नहीं मैं चढ़ा सकूं, मैं चढ़ा सकूं, मोटा नाम मोटा है ना, और मैं चोट ला के नहीं महीने वीडियो भी नहीं कल और वीडियो बना रहे थे भाई, इसके ऊपर रैंप के ऊपर बाइक चढ़ा के टोजन मारे होता मैं इसके ऊपर छत पे जो पड़ा था गया पूरा ट्रैक्टर नीचे उतर जा मजा आता है इसमें, पर हम तार दे होंगे चढ़ना है, चढ़ा को नहीं उतर के जाऊंगा, जेसीबी चढ़ा को नहीं उतरना में क्या, उतरना मतलब उतर जगह रामता है, चढ़ने में दिक्कत आओगी।
ट्रैक्टर ਨੂੰ ਉਤਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਠੀਕ ਆ ਟਰੈਕਟਰ ਸਿਸਟਮ ਹਲਕਾ ਟੇ- ਮਾਰ ਥੋੜਾ ਨੂੰ ਹੋ ਟੇਢਾ ਹੋਇਆ ਸਿੱਧਾ ਉਤਰਾ ਕੇ ਤੀ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਪੜਦਾ ਬਸ ਜਾਗ ਜਾਗਾ ਹਿੰਡ ਜਾ ਸੋਦਾ घना नीचे वायु इसमें कौन कार है बहुत किंदे चढ़ाओ कौन चढ़ता नहीं मैं चढ़ाने गारंटी लेता था मैं टायर भी नहीं चढ़ता ट्रैक्टर भी इतने भारी हैं इसमें चढ़ता पूरे भी घर के नौरा में छोड़ में रहने दे लो भाई अब भाई देखेगा चढ़ा के इस जगह पे तो चढ़ानी भाई अब को नहीं चढ़ती को नहीं चढ़ती भाई तीसरी बार ट्राई है तीसरा चांस है बंद हो गई अबे की भाई पकड़ रहे हो ने पड़ गया कहीं पर है दो वक्त खराब हो यार ले वक्त खराब हो ये भी क्या आ जाएगी पूरी लीक बना दी लीक बन गई है बढ़िया ਇਹਦਾ हमने भैन से चढ़ानी यार ऊपर से देखो तार लिया मैं चढ़ा दूंगा लो भाई चौथी बार ट्राई है बंद होगी चढ़ तो गई ऊपर आ गई बना दी भाई हाँ भाई क्या कहना चाहोगा पहले ये काम करे हमने क्या कहना चाहोगा छोड़ रखे काम कर मुझे रेड बुल ले आओ भाई रेड बुल कुछ नहीं है गलत साइड चलेगी इस साइड आओगी ओ पापा का जान देना पकड़ जा करा दे नूनता नूनता ऊपर जाएगी यार कुछ नहीं होता और पाकिस्तान मूड हम तो आराम से जाएगी टीम के चढ़ाई है गिरडा तो ले वाह भाई वाह क्लैपिंग हाँ ये भी तो ये तो घनी आराम से आ जाऊगी इतना बन गया ये तो राह बन गया भाई यहाँ को चढ़ानी है यहाँ तो ना चढ़नी किसी पर भी गाड़ी को चढ़ा यहाँ तो ना चढ़नी है जाओगी इसकी कोई भी साढ़े 3 घंटे में नहीं यार तो घना ऊंचे है कोनी आंदी हटाइए हट जा आने दे एक बेर ट्राई हो जू ओहो हाँ अड़गी चढ़ जाती आराम से चढ़ गई भाई चढ़ गई आराम से चढ़ गई नू जाओगी बैग में हाँ चढ़ जाऊगी पूरी आराम से लो भाई दूसरा गेड़ा लो भाई चढ़ गई
चढ़ते नहीं चढ़ गई भाई, चढ़ गई। चढ़ी। हाँ भाई इनके खाना चाहोगा रेड बुल लागे तो भाई फिर मैं जीत गया। हम मुझे चढ़ा दी लो भाई देखो, भाई तो ऊपर चढ़ा के अपने ट्रैक्टर पे जाके बैठ लिया, और ये देखो इब नीचे उतार दिया ये। भाई यहाँ पे रास्ता जो है ठीक करने लग रहे थे। यहाँ पे मिट्टी की रुवाली थी, गोर में अपना गोर है खेत का पर्सनल, तो इसको ठीक कर रहे थे क्योंकि भाई हाईवे आएंगे रोड लेगा। हाईवे वो आ चुके हैं, ये हाईवे खड़े भाई। इनमें भाई रोड है, एक में 50 टन है और एक में 45 टन है। ये देखो दो हैं भाई। तो यहाँ पे इन्हें मना कर दी भाई इस गोर मनाने को। ये बोल रहे भाई हम तो खेत मन लेकर ना आऊँगे, इसमें थोड़ा रिक्स है क्योंकि यहाँ पे भाई मिट्टी मट्टी पड़ी है नहीं, तो इन्होंने मना कर दिया। यहाँ बोल रहे हम इस खेत में लेकर आऊँगे, वहाँ खेत में ले आओ, जो यहाँ फंस गए तो ट्रैक्टर भाई ट्रैक्टर के साथ निकलवा देंगे। बाकी वेट बहुत ज़्यादा है इनमें, और अपने वहाँ बजाओगे जहाँ भाई अपना काम चल रहा। तो देखते हैं कौन सा घोड़ा किसको आओगा और फंसेगा या नहीं फंसेगा। गलत ले रहे, ऊपर लेकर लेना चाहिए ट्रक में, डोल है बीच में, कोई फर्क नहीं पड़ रहा इसका। डोला में एक्सरी करता है तो गन्ना चल रहा भाई, सुबह उठते ही आए और गन्ना स्टार्ट कर दिया खान खातर। गाना वेट भाई वो देखे हो यार, 40 टन थोड़ा हो गया, 50 टन। एक टन में 10 क्विंटल होगा, 50 क्विंटल हो जा तू करोगे 50, एक टन में 10 क्विंटल होगा, 50 टन है। हाँ 50 टन का हो गया। कितना अनुजय? एक टन में 10 क्विंटल। हाँ 50 टन में 500 क्विंटल होगा भाई। चढ़ाई चढ़ाना भाई भी कुर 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 ना भाई। ड्राइवर डर रहा है, रेस दे ले पीछे ना भाई, पीछे इधर रेस दे। जा रेस कौन दे रहे जब कायू ओ आगे तो उठ गया तो क्यों यार चल देखा नहीं शायद रोक लो भाई। कब है ट्रैक्टर ले लो भाई, आगे तो उठ गया ठेला, क्या है यू नुकसान हो गया तो रोड़ा कर लो तो रोड़ा ले भी नहीं रे टेक्निक है अभी माल भरी भरा उठा दिया, जैक तो है यार, ट्राली में भी जैक चुका है भाई। इसके लिए रास्ता बना रहे हैं, इसका नट बोल्ट टूट गया और इसके साथ घोड़ा लगा रहे तो चनकिंग जो अपना टीलर निकाल रहा ओडा भाई। वो रास्ता है नहीं, ऊंचा नीचा था, गाड़ी आगे तो उठ गई थोड़ी सी वहाँ पे देखो। तो इसके लिए आसान का रास्ता बना रही है, चढ़ जाएगा आगे जो जरूरत पड़ेगी तो चनकिंग ने लगा दूंगा इसका। बाकी चढ़ता खुद भी जाओगी, पावर से बहुत है गाड़ी में, और नहीं चढ़ तो गई थी भैया, इसका नट टूट गया तो भाई ने फिर वापसी उल्टी ले ली करे, परली साइड पलट जाए या कुछ और हो जाए। इतना ज़्यादा क्या ना भैया डेली चलाओ इस चीज़ ने। लो भाई नट इसका जो टूट गया था वो लगा दिया काम चलाने के लिए, लोकल नट मिलेगा हूँ तो। और ये रास्ता थोड़ा ठीक कर दिया, घोड़े के साथ यार पाड़ पूड़ का न मिट्टी आग लगा दी, एक बार नट टूट गया था इसका। लो भाई स्पीड की है, चल वीरे। क्या कर रहे हैं भाई? हाँ चढ़ तो गया भाई बुका, चढ़ तो गया पर छटवाऊंगा दूर। हाँ मिले भाई, दूसरी गाड़ी और आओगे, गाड़ी और रहेगी भाई। रैंप बना दिया ट्रैक्टर के लिए, ट्रैक्टर याद आऊंगा तो घोड़े के लिए।
एक घोड़ा से ही चला गया, एक और रह गया। ये दूसरा घोड़ा आ गया भाई, महिंद्रा का है यो। चरड़ चरड़ बोल रहा भाई सारा। क्या है? हाँ इसमें कुछ भी टर्बो दाड़े यू कर दिया सही, नहीं टर्बो तो दाड़े सही करते नहीं, दूसरे को काट ठंडा यू वो बिच बिच चढ़ा दी मैं 2 दिन भी नहीं। हाँ तो बनता ही नहीं है, बैठा दिया भाई यो भी, रोड रोलर वाला गेल करवा था, ये बैठा दिया, इतना वेट है देख लो। सरसों दिन बैठाने चल रहे तो ताऊ बैठा दिया फरस तेरा यो। ओ रखे कर दिया ना है बैठा का, बैठा दिया इन सरसों दा घना वेट है भाई, रोलर रोलर सब फायर है सकते भाई। पाइप लाइन बता रहे हैं यार, और क्या था सारी मिट्टी बिठा दी भाई इसने, है कौन सी पाइप लाइन है। गाना वेट है भाई गाना। लो भाई उड़ लिया भाई उड़ा। धरती का केला है, इसमें कम होता है, कम है इसमें होता है। घर आ गया भाई, पैसे पूछे देकर ट्रक वाला भाई आता है तो पानी पत्ता छोटे छोटे बच्चे दिखा, आपसे भी दिखाऊंगा। और संडे भी नहीं आज, संडे तो छोड़ो, छोटे छोटे हैं देखिए। खोल बार तो खोल ले रे मानो, खोल ले बार है मानो ना ना ना, बच्चे हैं बच्चे ना, छड़ी ना ना ना, ओए छोड़ो नहीं सुना। कितना है था मैं, कितना रे पानी पत्ता सारे देखिए छोटे छोटे है, इन्हें पानी पत्ता लेकर रे देख लो, खेत में जा रहा वो।